ये देखिए पुरानो मार्केट की ये ताज़ा हालात है। एक नाला जो है पूरा फ्लड जो इस नाले से आ रहा है। ये देखिए पुरानो मार्केट, नानकोटा भदवा रोड। वाला है पानी जो है जब भाई रुक जा। आगे बंद है, बंद है, आगे भी रोक। बहुत जाम लगता है इधर फ्लड के कारण। यहाँ से आ रहा है, यहाँ से आया इधर, ये मशीन लग चुकी है इधर। आगे भी आया, आगे भी चक्का जाम है, बंद है सारा। He lost